हाय ओवेश, सॉरी मुझे टाइम नहीं मिल पाया था आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। तो जैसे कि मैं आपकी प्रॉब्लम समझ पाया हूँ, आपके पास भी ये सेम ऐसा कीबोर्ड है और आपको जो स्विचेस हैं इसकी वो चेंज करने में प्रॉब्लम आ रही है। इसके साथ दो मुझे ऐसी एक्स्ट्रा स्विचेस मिली थी, तो इसके एग्जांपल से मैं आपको समझाऊंगा कि ये कैसे चेंज करने हैं हमको। तो सबसे पहले ये एक सेकेंड, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं, जैसे कि कोई एक्सीडेंटल प्रेस ना हो जाए स्क्रीन पर। एक सेकंड में टॉर्च ऑन कर लेता हूँ उसकी। शिट, वीडियो स्टार्ट होगी, अब नहीं हो सकती। एक सेकंड। तो मैं समझाता हूँ पहले कि इसे निकालना कैसे है विदाउट ब्रेकिंग योर स्विच। तो अभी मैं पहले कोशिश कर रहा था निकालने के लिए इसको, तो उसके चक्कर में मेरे से जो इसमें पहले से स्विचेस लगी हुई थी वो कुछ डैमेज हो गई हैं, पर अभी भी जो कीज़ है वो वर्क कर रही हैं। तो मैं समझा देता हूँ कि कैसे करना है इसको। या आप देख सकते हो, आपको ये ऊपर पे, एक सेकेंड, अकेले वीडियो बनाने की यही शिट। तो जो कि आपको ये दो इंटरलॉकिंग दिख रही है, एक ये ऊपर होगी और एक ये नीचे दिखेगी। अब देखो, आप देख पा रहे होगे, एक सेकेंड। ये दो इंटरलॉकिंग है, एक ये ऊपर की साइड है और ये एक नीचे की साइड में। तो इसे हमें क्या करना है, इसका पुलर किधर गया, इसकी मदद से इसे ऐसे प्रेस करेंगे तो जो इसकी इंटरलॉकिंग है वो अनलॉक हो जाएगी और फिर हमें उससे आसानी से निकाल लेंगे बाहर। तो चलो एक बार ट्राई करके देखते हैं। सबसे पहले जिस एरिया का हमें की निकालना है उसके आसपास भी हम जो कीज़ हैं वो निकाल लेंगे, जैसे कि हमें प्रॉपर स्पेसिंग मिल पाए। जैसे अब मुझे जी निकालना है, ठीक है, तो मैं जी के आसपास के एक मैं एफ निकाल लेता हूँ, एक मैं वी निकाल लेता हूँ, एक एच निकाल लूँगा और एक ऊपर का टी निकाल लूँगा। अब मुझे प्रॉपर स्पेसिंग मिल पाएगी निकालने के लिए। तो जिस तरह से मैंने बताया था, एक सेकंड थोड़ा क्लोज ले जाके दिखा देता हूँ। तो ये जो दो इंटरलॉकिंग आपको दिख रही है, एक ये ऊपर वाली और एक ऐसी सेम नीचे है। तो इसे हम लोग को ऐसे इसका इंटरलॉक तोड़ना है। ऐसे तोड़ना नहीं, मतलब इसे प्रेस करेंगे तो इंटरलॉक खुल जाएगा, फिर हम आराम से बाहर खींच लेंगे। ठीक है, तो फिर करके देखते हैं। थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ सकता है, क्योंकि जब मैं पहले भी ये निकाल रहा था स्विचेस तो मुझे काफ़ी प्रेशर लगाना पड़ा था। एज ये इतना ज़्यादा महंगा मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, 5-6 हज़ार रुपये के जैसे आते हैं वैसा नहीं है। तो इतनी अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक के ये स्विचेस नहीं दिए हुए हैं। तो तब भी हम ट्राई करते हैं। एक मैं दो स्विच में इधर के थोड़ा ब्रेक कर चुका हूँ अपने, उसकी जो प्लास्टिक थी वो ब्रेक हो गई है। चलो एक बार ट्राई करते हैं फिर सिखाने के लिए आपको। कुछ ऐसे मैं फंसा लेता हूँ इस पे इसको, और फिर प्रेस करने की कोशिश करूँगा धीमे से। हाँ, अब एक बार मैं क्लोज से दिखा देता हूँ। ये देखो, ये प्रेस हो रहा है, ठीक है, देख पा रहे हो ना, ये ऐसे प्रेस हो रहा है। तो इसी को हमें प्रेस करना है। एक सेकंड में इसको दूर कर देता हूँ, वरना ना झटका पड़ेगा, फिर सर फोन गिर जाएगा। कुछ ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे पकड़ ली और फिर खींचेंगे ऐसे। एक सेकेंड, नहीं हो अभी भी। ये ऐसे मैकेनिकल स्विच इसमें दिए हैं कि थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ता है इन्हें निकालने के लिए, क्योंकि इतना महंगा और अच्छी क्वालिटी का नहीं है। बस मैकेनिकल कीबोर्ड है, काम चलाने के लिए, गेमिंग करो, एंटी घोस्टिंग कीज हैं, इसलिए। निकल आएगा शायद, अब नहीं निकला। लगता है मैंने एक और स्विच तोड़ दिया है। स्विच टूटेगा पर ऐसा प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि वो जो की होगी ना वो अभी भी वर्केबल होगी। एक और बार ट्राई करेंगे, वरना फिर कोई और ट्राई करेंगे हम स्विच के साथ। भाई अभी मैंने क्या सुना, अभी बारिश हो रही है इतनी गर्मी में, जाओ बाहर जाके नहाओ। वैसे भाई कहाँ से हो आप मुझे बताना,
और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना, क्योंकि मैं ना बहुत ज़्यादा मुश्किल से वीडियोस वगैरह ला पाता हूँ आप लोग के लिए, और बहुत मैं बिज़ी भी रहता हूँ क्योंकि मैं पढ़ाई कर रहा हूँ। अभी मेरी एज 24 है और मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ अभी, तो मुश्किल हो जाता है यूट्यूब वगैरह पे इतना रोज़ कंटेंट लेके आना, वरना कंटेंट तो मेरे पास बहुत सारा है। एक और ट्राई करेंगे। ये ऊपर वाला जो है ना, ये शायद थोड़ी प्रॉब्लम दे रहा है यार। मेरे ख्याल से जो इंटरलॉकिंग ऊपर वाली है ना वो टूट चुकी है, बस मुझे किसी तरीके से इसे बाहर निकाल के निकालना है। निकल जाएगा। नहीं, ऊपर वाली इंटरलॉकिंग टूट गई यार, उसकी वजह से नहीं निकल रहा है। चलो ये नीचे वाले का ट्राई करते हैं हम। चलो एक बार। वाह, ये तो आराम से निकल गया। चलो इसको ट्राई करेंगे हम, इस वाले को। दिख पाए उस एंगल पर रख देता हूँ मैं। ये ट्राई करेंगे, ठीक है। फंस गया, देखो ऐसे ये खड़ा हो जाएगा ना, तो इस पे तो समझा कि फंस गया है। फिर प्रेशर देना और सक्सेसफुली निकल गया है ये। तो देखो ये ऐसे निकलता है। आपने जैसे देखा कि थोड़ा सा प्रेशर लगाना पड़ता है अपनी तरफ से, और मैं आपको वैसे सजेशन यही दूंगा कि जब तक देखो मतलब बहुत ज़्यादा आपको काम ना हो इस चीज़ का, तो तब तक ना निकालो और ऐसे अच्छे से चलाओ। पर तब भी अगर आपको निकालना है और दूसरा स्विच लगाना है तो एक बार ट्राई कर सकते हो, पर एक अगर स्विच ना निकले तो फिर ट्राई मत करना। और वैसे भी जितना अगर ये पूरा आपको सेटअप चेंज करना होगा ये सारे कीज़ का, तो वो काफ़ी महंगा हो जाएगा, फिर कोई फ़ायदा नहीं है उसका, क्योंकि एक की शायद 60-70 रुपीज़ की आती है मेरे ख्याल से। तो ये टोटल 60 की वाला कीबोर्ड है, तो 60 × 50 या 70 कर लो तो काफ़ी महंगा पड़ जाएगा। इतने में आप दूसरा कीबोर्ड ही ले लोगे। तो चलो ये वाला जो की था ना, इसकी जगह मैं अब आपको ये दूसरा जो मुझे की मिला था साथ में, की बोल रहा हूँ, स्विच मिला था, एक बार मैं उसको लगा के देखता हूँ, फिर देखता हूँ कि वर्क कर रहा है कि नहीं। ठीक है, ये जो 2 पॉइंटर हैं हमें ये इन 2 होल्स में ऐसे करके फिट कर देने हैं। फिट क्यों नहीं हो रहा है यार ये पॉइंटर्स जो पॉइंटर्स भी है ना नीचे, ये थोड़े से टूट सकते हैं, तो बहुत ध्यान से अंदर करेंगे हम इसे। तो देखो फिट हो गया ये। अब एक बार हम कनेक्ट करते हैं इसे वापस और देखते हैं कि ये सारी कीज़ जो है वो काम कर रही हैं या फिर नहीं। तो मैं दबाऊंगा अभी, मैं पहले एक बार की सारी लगा देता हूँ, फिर देखते हैं कि कौन कौन सी प्रेस हो रही है, कौन सी नहीं। ठीक है, तो सी के बाद आता है, क्या आता है यार, एक मिनट में। और कभी भी जैसे मान लो कि अगर ये आप कर दो ना, सारी कीज़ वगैरह निकाल दो और कंफ्यूज हो जाओ कि कौन सी की कहाँ निकलनी है, तो इसका भी मैं आपको आइडिया बता देता हूँ। आपको ऐसे अपने फ़ोन में QWERTY कीबोर्ड खोल लेना, उसके हिसाब से सेट कर देना है बस। तो ये सी के बगल में वी है, तो मैं लगा दूंगा यहाँ पे वी। ठीक है, वी लग गया यहाँ पे। फिर है डी के बगल में है एफ है, एफ के बगल में जी है, मेरे हाथ में जी है तो मैं जी लगा देता हूँ इधर। फिर एफ इधर, जी के बगल में है एच, और फिर जी के ऊपर है टी, और नीचे बड़ा सा हमारा स्पेस बार है। तो लग गया है ये। अब मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ पहले TFGHV स्पेस, तो देख सकते हो कि यहाँ पर भी लिख गया है ऊपर TFGHV और आगे स्पेस भी हो गया है। तो ये सारे जो हैं ये काम कर रहे हैं, ये सारे काम कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। अगर मेरी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट वगैरह भी कर दीजिएगा, मतलब अपनी तरफ से अगर आपको जो भी सही लगे। और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना, मैं ऐसे ही आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस वगैरह लाता रहूँगा। और ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री कृष्णा।